हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। टुडे आई विल एक्सप्लेन टू यू द लेसन नंबर 3 ऑफ क्लास 3, द नॉर्थ विंड। द नॉर्थ विंड यानी कि एक हवा, उत्तरी हवा। सो लेट्स स्टार्ट द समरी फर्स्ट। वंस अपॉन ए टाइम देयर वाज ए बॉय कैरिंग ए बैग ऑफ फ्लोर। द नॉर्थ विंड सॉ दैट एंड ब्लू अवे द बैग ऑफ फ्लोर। द बॉय चेज्ड द नॉर्थ विंड एंड गॉट वेरी एंग्री एंड सेड टू द नॉर्थ विंड, "Oh, you have taken my only bag of flour. Now what my mom will cook for me? I am very hungry." After hearing this, the North Wind felt very ashamed and gave him a magic cloth and said to the boy, "You shall have everything what you want to eat." The boy took the tablecloth and started for home. But he had come very far from his home by chasing North Wind. So he decided to stay at hotel because it soon got dark. After reaching the hotel room, the boy felt hungry and he spread the tablecloth on the table and ordered for beans, bread and meat. Soon the food appeared on the cloth. The boy ate heartily and went to bed. The innkeeper saw this from keyhole and in midnight went to the boy room and quietly has stolen the tablecloth. In the morning, when the boy found the magic cloth missing, he thought the North Wind had taken back his cloth. He ran to the North Wind and said, "Why have you taken back your cloth?" The North Wind said, "No, I don't work like this way. He has given sheep to the boy this time and said whenever you rub its wool, it will drop a piece of gold." The boy went to the shed and found one ram and took it with him to the hotel room. When he felt hungry, he started to rub his back. He dropped a piece of gold. The boy paid the innkeeper for the room and food he ate there. When the boy got slept, the innkeeper went to his room and had stolen the ram this time. When boy awake in the morning, he did not find a ram there. So he had run to the North Wind and said, "You again took back your ram?" The North Wind said nothing, and this time he had given a magic stick into the bag to the boy and instruct him to close his door tightly at night. The boy went and closed his door and soon went to bed. At night he heard the sound of screaming of innkeeper running in his room. He soon understood that the innkeeper had stolen his tablecloth and ram. He told to the innkeeper, "Give back my ram," he said. "Take it, it is in the barn," he said. "Also give back my tablecloth." The innkeeper said, "Get it, it is in the kitchen." The boy took his tablecloth from the kitchen and ram from the barn and instructed stick to stop to beat him. The stick get stopped and jumped into the bag. The boy took his ram, tablecloth and stick and reached his home. His mother got very happy by seeing the boy. And they lived happily. The North Wind gives a boy magic gifts that always seems to disappear. North Wind जो है एक boy को magic gifts देती हैं. North Wind gives a boy magic gifts that always seems to disappear. That always seem to disappear मतलब जो गायब हो जाता है. How North Wind boy को magic gift देती है और वो हमेशा गायब हो जाते हैं. How does he recover his gifts? उसे अपने गिफ्ट्स कैसे मिलते हैं? रीड द स्टोरी टू फाइंड आउट। चलो स्टोरी पढ़कर पता लगाते हैं। सो दिस इज द स्टोरी ऑफ नॉर्थ विंड एंड ए बॉय। द बॉय वॉज वेरी पुअर एंड द नॉर्थ सो नॉर्थ विंड वॉज वेरी काइंड। ही ट्राई टू ऑफर ए बॉय सम गिफ्ट्स। सो लेट्स फाइंड आउट। One day the North Wind saw a boy carrying a bag of flour. एक दिन North Wind ने boy को देखा bag of flour ले जाते हुए। One day the North Wind saw a boy carrying a bag of flour. The boy is carrying a bag of flour. Flour means atta. Just as the boy turned into his street, boy is turned into his street. So he is on the way to his home. बॉय जो है वो अपने स्ट्रीट की तरफ, अपनी गली की तरफ मुड़ता है। द नॉर्थ विंड ब्लू द बैग आउट ऑफ हिज हैंड। द नॉर्थ विंड क्या करती है? द नॉर्थ विंड ब्लू द बैग
ब्लू द बैग आउट ऑफ हिज हैंड, उसकी हैंड से ले लेती है एंड स्वैप्ट इट राइट अवे, और उसे दूर ले जाती है। तो नॉर्थ विंड जो है वो उस बैग को उड़ा देती है और उसे दूर सीधे ले जाती है। दैट नॉर्थ विंड क्राइड द बॉय इन एंगर, ये नॉर्थ विंड जो बॉय होता है वो गुस्से में चिल्लाता है। द बॉय शाउटेड इन एंगर, द बॉय गॉट एंग्री, ही फॉलोड द नॉर्थ विंड राइट टू हिज हाउस, वो नॉर्थ विंड को फॉलो करता है। ही चेज द नॉर्थ विंड राइट टू हिज हाउस, और कहां उसके हाउस की तरफ सीधा पीछा करता है, किसका, नॉर्थ विंड का। व्हाई, बिकॉज नॉर्थ विंड हैज टेकन अवे हिज बैग ऑफ फ्लोर, यू टुक अवे द ओनली बैग ऑफ फ्लोर वी हैड, आपने वो बैग ले लिया जो कि मेरे पास था। तो वो कहता है, उसका पीछा कर रहा होता है, कहता है कि अब तुमने वो जो मेरे पास एक ही बैग था फ्लोर का आटे का, और वो भी आपने ले लिया। He told the North Wind, उसने North Wind से कहा, What will my mother cook for our supper? आप जो मेरी मदर वो क्या पकाएंगी? Supper means जो evening के खाना, evening का खाना, you can see here, evening meal. What will my mother cook for our supper? So he is saying कि now what will my mother will be cook? I'm so hungry, मैं बहुत hungry हूँ। The north wind felt rather ashamed and tried to make up for the mischief he had done. अब जो north wind है उसे बहुत ही बुरा लगता है, उसे थोड़े शर्मिंदा होता है, वो थोड़े से उसे shame feel होती है। किस लिए? क्योंकि उसने उसका bag ले लिया था और अब वो उस अपनी जो गलती है उसको cover up करना चाहता है, make up करना चाहता है। तो उसने जो गलती की थी उसके लिए वो कुछ make up करना चाहता है या उस गलती को सुधारना चाहता है। Here, take this table cloth. तुम ये टेबल क्लॉथ ले लो, he said. If you spread it on the table, वो उसे एक टेबल क्लॉथ देता है और उसे कहता है कि जब तुम इसे टेबल पे बिछाओगे, you shall have everything you wish to eat. तो आप इससे जो भी कहोगे खाने के लिए वो उस टेबल पे आ जाएगा, you wish to eat. So, North Wind given him a table cloth as a gift. All right, said the boy. Boy ने कहा ठीक है, and took the table cloth and started for home. उसने टेबल क्लॉथ लिया और अपने घर की तरफ चला गया। However, he had run very far chasing the north wind. हालांकि वो अपने घर से बहुत दूर आ गया था। Why? Because he was chasing the north wind. वो north wind का पीछा कर रहा था और पीछा करते करते वो घर से बहुत दूर आ गया था। It soon got dark, और जल्दी ही वहां पे अंधेरा हो गया। I'll stay the night at an inn. Inn means hotel. So, उसने decide किया। So, the boy has decided to stay at the inn for the night. So, उसने सोचा। तो beans, spread and meat ordered the boy as he spread out his table cloth in his room at the inn. तो उसने टेबल रूम के अंदर टेबल क्लॉथ को बिछा दिया टेबल पे और उसे कहा, क्या ऑर्डर दिया उसने, उसे बीन्स चाहिए, ब्रेड चाहिए और मीट चाहिए। द फूड अपीयर्ड मैजिकली ऑन द टेबल क्लॉथ, और वो क्या देखता है कि वो फूड जो है वो मैजिकली टेबल क्लॉथ पे अपीयर हो जाता है, प्रकट हो जाता है। द बॉय टक्ड इन एंड देन वेंट टू बेड, बॉय ने टक मीन्स यू कैन सी Here, ate heartily, यानी कि उसने बॉय ने बहुत ही दिल से, मतलब the boy eaten heartily, उसने जो खाना जो है वो बहुत दिल से खाया, and then went to bed, और वो बेड में सोने के लिए चला गया। फिर सेक्शन टू में क्या होता है, द sly innkeeper had watched all this through the keyhole, और जो एक दूर जो इनकीपर था वो ये सब कुछ एक की होल से, मतलब कि जहाँ पे चाबी आप लगाते हो उसका जो अंदर होल होता है उससे वो देख रहा था। लेट एट नाइट ही क्वाइटली स्टोल द टेबल क्लॉथ व्हाइल द बॉय स्लेप्ट साउंडली, देर रात को जब रात हो जाती है, ही क्वाइटली गॉन टू द रूम एंड स्टोल द टेबल क्लॉथ, तो वो चुपचाप जो है वो वहां रूम में जाता है और टेबल क्लॉथ चुराता है। तो बॉय जो है वो
वाइल द बॉय स्लैप साउंडली, मतलब कि वो चुपचाप सो रहा था, देखो ठीक है ना, वो गहरी नींद में सो रहा था तो वो उसे टेबल क्लॉथ जो है चुरा लेता। द नेक्स्ट मॉर्निंग द बॉय वॉज हंग्री, अब नेक्स्ट मॉर्निंग जो है वो बॉय जो है वो हंग्री था दोबारा से, बट देयर वॉज नो टेबल क्लॉथ एंड सो नो ब्रेकफास्ट, लेकिन टेबल क्लॉथ ही नहीं था तो ब्रेकफास्ट कहाँ से होगा, सो नो टेबल क्लॉथ नो ब्रेकफास्ट। द बॉय वेंट राइट बैक टू द नॉर्थ विंड एंड कंप्लेंट, बॉय ने सोचा कि नॉर्थ विंड ने जो है अपना टेबल क्लॉथ वापस ले लिया, सो वो क्या करता है, ही वेंट टू द नॉर्थ विंड एंड सेड यू हैव टेकन बैक योर टेबल क्लॉथ, तो उसने क्या कहा, यू आर ए चीट नॉर्थ विंड, यू हैव टेकन बैक योर टेबल क्लॉथ, तुमने अपना टेबल क्लॉथ जो है वो वापस ले लिया है। नो सेड द नॉर्थ विंड, नॉर्थ विंड ने कहा नहीं, दैट इज नॉट द वे आई वर्क, मैं ऐसा नहीं करता हूँ, बट आई विल गिव यू ए रैम दिस टाइम, लेकिन इस बार मैं आपको क्या दूंगा, एक शीप, एक जो भेड़ दूंगा, मेल शीप यानी कि जो है एक भेड़ दूंगा मैं तुम्हें इस बार, और वो भेड़ क्या थी, वो मैजिक शीप थी, देखते हैं वो मैजिक शीप क्या करती है। ही सेड ईच टाइम यू रब हिज वूल, जैसे ही तुम उसकी जो ऊन है उसको रब करोगे, शीप के ऊपर बहुत सारी ऊन लगी होती है, उसे आप जब रब करोगे, ही विल ड्रॉप ए पीस ऑफ गोल्ड फ्रॉम हिज माउथ, और उसके जो माउथ है उससे एक गोल्ड का लीफ यानी कि गोल्ड की जो पत्ती है वो गिर जाएगी। लुक आफ्टर हिम वेल, और इस बार उसका अच्छे से ध्यान रखना, क्यों कहा उसने, क्योंकि ही ऑलरेडी लॉस्ट हिज टेबल क्लॉथ। अब क्या होता है, द बॉय रैन बैक, बॉय जो है वो वापिस भागता है, एंड फाउंड द रैन एट द डोर ऑफ द स्टेबल, अब जो है वो स्टेबल, स्टेबल मतलब जहाँ पे एनिमल्स को रखा जाता है, तो बॉय वापिस जाता है तो उसे वहाँ पे एक भेड़ पाती है दरवाजे पर, बिहाइंड द इन होटल के पीछे उसे एक भेड़ पाती है। ही कॉट द रैम बाय द रोप अराउंड इट्स नेक, सो वो क्या करता है, ही कॉट द रैम, उसको पकड़ लेता है बाय द रोप, किससे, रस्सी से, सो ही कॉट द रैम बाय द रोप अराउंड इट्स नेक, और उसके जो नेक है उसमें एक रस्सी बांध लेता है वो, ही टाइड द रॉक इन इट्स नेक एंड लेट इट स्लोली अप द स्टेयर्स ऑफ द इन, और क्या करता है कि उसे स्लोली जो है स्टेयर्स यानी कि अप द स्टेयर्स ऑफ द इन यानी कि होटल में ऊपर लेके जाता है अपने कमरे में, तो धीरे धीरे उसे अपने रस्सी पकड़ के उसे अपने कमरे में लेके जाता है। बाय नाउ द बॉय वॉज हंग्री, अब इस बार जो है वो हंगरी था, क्योंकि बॉय जो है हंगरी था क्योंकि उसके ऊपर टेबल क्लॉथ भी नहीं था, बिकॉज इट वॉज नाइट अगेन, और दोबारा से रात हो गई थी, सो ही पैटेड द रैम ऑन इट्स बैक, सो वो क्या करता है, जो भीड़ होती है उसको मतलब की थपथपाता है, पैट करता है, द रैम लोअर्ड इट्स हेड, तो रैम जो है वो अपना सिर हिलाती है, एंड पीस ऑफ गोल्ड ड्रॉप फ्रॉम इट्स माउथ, और एक गोल्ड का पीस यानी कि एक सोने का जो पीस है टुकड़ा उसके माउथ से गिर जाता है। गुड ओल्ड नॉर्थ विंड, तो अब वो कहता है कि वो थैंक यू बोलना चाहता है बॉय, तो वो कहता है कि नॉर्थ विंड गुड वेरी गुड, ही पेड द इनकीपर, उसने इनकीपर को पे किया विद द पीस ऑफ गोल्ड फ्रॉम हिज स्टे एंड सपर, तो उसने जो वहां पे वो होटल में रुका था तो रूम के लिए और उसने वहां के खाने के लिए पे किया इनकीपर को। ही स्लैप साउंडली, अब वो गहरी नींद में सो जाता है डेट नाइट विद द रैम फॉर हिज पिलो, तो वो उसका जो रैम होता है उसे अपने पिलो के पास जो है वो उसके रॉब को रख लेता है और चुपचाप सो जाता है। व्हेन द बॉय अवोक इन द मॉर्निंग, और जब बॉय जो है वो मॉर्निंग में जग जाता है, व्हेन द बॉय गेट अप इन द मॉर्निंग हिज हेड वॉज अपॉन द फ्लोर, उसका जो हेड है सिर जो है वो जमीन पे होता है क्योंकि वहां पिलो ही नहीं होता, क्योंकि वो तो उसने पिलो पे नीचे रखा था रोप, लेकिन वो जो है उसका वहां पे कोई पिलो होता ही नहीं है। एंड द रैम वॉज गोन, और जो रैम जो है वो चली गई थी, द रैम वॉज गोन, रैम भी वहां पे नहीं थी, रैम वॉज नॉट देयर। ही ब्लेम द नॉर्थ विंड अगेन, अब वो फिर से नॉर्थ विंड को ब्लेम करता है, सो ही स्टार्टेड टू ब्लेम नॉर्थ विंड अगेन, यू हैव टेकन बैक योर रैम, और आपने उसने क्या कहता है वो नॉर्थ विंड को, हवा को क्या कहता है कि ओहो आपने तो अपनी रैम वापस ले ली, यू हैव टेकन, बिकॉज ही थॉट नॉर्थ विंड हैड टेकन बैक द रैम,
बट ऐसा था बट ऐसा नहीं था. द नॉर्थ विंड सेड नथिंग. नॉर्थ विंड ने कुछ नहीं कहा. ही पुट ए क्वीर लुकिंग स्टिक इन टू ए बैग एंड गेव इट टू द बॉय. सो वो क्या करते हैं कि एक क्वीर लुकिंग जो स्टिक होती है, मतलब कि अनयूजुअल स्टिक. क्वीर लुकिंग स्टिक क्या होती है कि जो एक आम तौर पे, मतलब कि एक अलग सी स्टिक जो कि आम तौर पे नहीं देखने को मिलती, एक अलग सी स्टिक जो है वो बैग में रखी होती है, वो उसको बॉय को देता है. ही टोल्ड हिम टू गो बैक. अब वो कहता है कि वापस जाओ एंड लॉक हिज डोर टाइटली एट नाइट, और अपना जो दरवाजा है वो टाइटली बंद कर लेना. दैट नाइट द बॉय वॉज वोकन अप बाय स्क्रीम्स. अब उसकी जो आंख खुलती है वो चिल्लाने की आवाज से खुल जाती है. उस रात जब बॉय सो जाता है तो उसे चिल्लाने की आवाज आती है. तो उसे किस क्यों आती है चिल्लाने की आवाज? लेट्स सी. ही ओपन्ड हिज आईज टू सी द इनकीपर रनिंग अबाउट इन हिज रूम. सो क्या उसने क्या देखा? व्हाट ही सॉ? द इनकीपर वॉज रनिंग इन द रूम. अब वो क्यों भाग रहा था? Being chased and beaten by the stick. क्या हो रहा था कि वो उसका पीछा कौन कर रहा था? एक लकड़ी उसका पीछा कर रही थी. एंड ही वॉज जो लकड़ी थी इट यूज टू बीट हिम. वो उसको मार रही थी. हेल्प हेल्प द इनकीपर क्राइड. बचाओ बचाओ इनकीपर ने चिल्ला के कहा, मेरी मदद करो. द बॉय क्विकली रियलाइज दैट द इनकीपर हैड स्टोलन हिज गिफ्ट. अब बॉय को ये देखते ही समझ आ गया कि जो ये मेरे टेबल क्लॉथ और रैम जो है वो इनकीपर ने ही चुराए हैं. गिव मी बैक माई रैम सेड द बॉय. उसने क्या कहा कि मेरी रैम वापिस करो. गिव मी बैक माई रैम. गेट इट, इट इज हिडन इन द बार्न. ले लो वो बार्न में छुपा के रखा हुआ है उसको. बार्न, ठीक है ना. बार्न क्या होता है? एक यहाँ पे देखते हैं बार्न क्या है. यहाँ पे आउटडोर शेड, यानी कि जहाँ पर एनिमल्स को बाहर एक शेड लगा देते और रखा जाता है, वहां पे उसने उसको छुपा रखा था. सेड द इनकीपर. गिव मी बैक माई टेबल क्लॉथ. और मेरा टेबल क्लॉथ भी वापस करो. बॉय ने कहा. टेक इट, टेक इट, इट इज इन द किचन. और टेबल क्लॉथ कहाँ था? किचन में था. स्क्रीम द इनकीपर. इनकीपर ने कहा. इनकीपर ने क्या कहा? इनकीपर क्राइड एंड सेड योर टेबल क्लॉथ वॉज इन द किचन. प्लीज टेक इट. द बॉय वेंट आउट एंड फाउंड हिज रैम इन द बार्न. द बॉय जो है वो बाहर आता है. द बॉय वेंट आउट एंड व्हाट ही सॉ? ही सॉ हिज रैम इन द बार्न एंड द टेबल क्लॉथ वॉज इन द किचन. ही केम बैक टू द रूम. और वो रूम में वापिस आ जाता है. स्टॉप स्टिक, स्टॉप नाउ. स्टिक जो है रुक जाओ अभी. ही सेड. बॉय ने कहा. स्टिक रुक जाओ. द स्टिक स्टॉप्ड एंड जंप्ड इनटू द बैग. तो जब बॉय ने उसे ऑर्डर किया तो स्टिक ने क्या किया? स्टिक स्टॉप्ड एंड जंप्ड इनटू द बैग. स्टिक जो है वो रुक जाती है और बैग में जंप करती है. द बॉय पिक्ड अप द बैग एंड द टेबल क्लॉथ. बॉय जो है वो बैग को पिक करता है और टेबल क्लॉथ को भी पिक कर लेता है. Then leading the ram by a rope. फिर उसके बाद वो शीप को रॉप से लीड करता है, यानी कि रॉप से लेकर उसको जाता है. He went back home. वह वापिस अपने घर जाता है. His mother was very glad to see him. उसकी मदर बहुत खुश होती है उसे देखकर. And they lived happily even after. एवर आफ्टर. तो वो फिर हमेशा के लिए खुशी खुशी रहते हैं. सो दिस इज द लेसन. आई होप ऑल ऑफ माई स्टूडेंट्स हैव अंडरस्टूड दिस लेसन वेरी वेल. सो लेट्स स्टार्ट द क्वेश्चंस. लिसन टू योर टीचर रीड आउट सेक्शन वन. सो इसमें सेक्शन वन में से मैच द कॉलम है. दीज आर द मैच द कॉलम्स फ्रॉम सेक्शन वन. एंग्री बॉय, अशेम्ड नॉर्थ विंड, cook, supper, dark, night, magical, tablecloth. Read section 2 with your friend and discuss what is a ram, what do you think happened to the ram. So, from section 2 you have read about the ram. Ram was a sheep. And so what is ram? Ram was a sheep, male sheep. And what do you think what happened to the ram? The ram had stolen by the
इनकीपर. लिसन टू योर टीचर, रीड आउट सेक्शन 3. सो दीज आर द क्वेश्चन फ्रॉम सेक्शन 3. वॉक इन पेयर, टेक करेक्ट वर्ड. द बॉय डैश द नॉर्थ विंड. द बॉय ने नॉर्थ विंड को क्या किया? प्रेस्ड और ब्लेम्ड किया, दोष दिया. इट वॉज ए स्टिक. इट वॉज ए मैजिक स्टिक और ऑर्डिनरी स्टिक. इट वॉज ए मैजिक स्टिक. द बॉय डैश दैट द इनकीपर हैड स्टोलन हिज गिफ्ट. सो द बॉय अंडरस्टूड दैट द इनकीपर हैड स्टोलन हिज गिफ्ट. द इनकीपर हैड कैप्ट द टेबल क्लॉथ इन द किचन. उसने क्या रखा था किचन में? टेबल क्लॉथ. द स्टिक डैश द बॉय कमांड. उसने क्या किया? स्टिक ने ऑबेड किया द बॉयज कमांड. Write true or false for these sentences. The north wind followed the boy to his house. Yes. The north wind gave the boy a plate and a spoon. No. The north wind gave the boy a tablecloth and a ram. The tablecloth was kept hidden in the kitchen. Yes. The innkeeper had hidden the ram in the kitchen. No. The innkeeper was a thief. Yes. The boy did not get back the north wind gift. No, he already get back the north wind's gift. Why did the boy follow the north wind? Boy ne north wind ko follow kyun kiya? The boy had followed the north wind because the north wind had taken his only bag of flour. Why did the north wind help the boy? North wind ne boy ki help kyun ki? The north wind helped the boy because he has taken his bag of flour which he only have, and now north wind wanted to make up for his mischief. What food did the boy order as he spread out the tablecloth? Boy ne kya order kiya tablecloth se? The boy ordered beans, bread and meats as he spread out the tablecloth. How was the innkeeper punished? Innkeeper ko punish kaise kiya gaya? The innkeeper was beaten by the magic stick given by the north wind. Where did the boy find the ram? Boy ko ram kahan mili? The boy found the ram in the barn. Which of these words best describe three characters in the story? Write them in the correct columns. These are the words, and we should describe the north wind, boy and innkeeper by using these words written here. North wind is naughty, kind and helpful. Boy is innocent, brave and determined. Innkeeper, cunning, mean and sly. When the boy called the north wind a cheat, did the north wind get angry? No, the north wind did not get angry because he knew that innkeeper had stolen the magic gifts. Which of these gifts would you like? The magic cloth or the magic ram? We like both the gifts. Fill in the blanks with the words that are closest in meaning to the words. So, we will choose the correct word from these options. The boy went after the north wind. He followed him right up to his house. The valley came into view. As the car turned the corner, it appeared like a beautiful green carpet below us. It is easy to find fault with others. It is hard to accept blame for your own mistakes. I asked mummy if she was aware of the date. I suddenly realized that her birthday was just a key week away. My grandmother was happy and delighted when I won the writing competition. She was so glad that she emailed my story to the whole family. When Nita's family moved to a new neighborhood, she went to the park and politely asked
some children. If she could join in their game, the children happily let in her, and soon Nita made many new friends. Circle the words that are opposite in meaning to the words. Carry, drop. Finished. Started. Tightly, loosely. Hidden, revealed. Ordered, requested. So, I have completed this lessons, or I hope all of my students has understood these lessons very well. The boy went after the north wind. He followed him right up to his house. The valley came into view. As the car turned the corner, it appeared like a beautiful green carpet below us. It is easy to find fault with others. It is hard to accept blame for your own mistakes. I asked Mummy if she was aware of the date. I suddenly realized that her birthday was just a key week away. My grandmother was happy and delighted when I won the writing competition. She was so glad that she emailed my story to the whole family. When Nita family moved to a new neighborhood, she went to the park and politely asked some children if she could join in their game. The children happily let in her, and soon Nita made many new friends. Circle the words that are opposite in meaning to the words. Carry, drop. Finished. Started. Tightly, loosely. Hidden, revealed. Ordered, requested. So, I have completed this lessons, or I hope all of my students has understood these lessons very well. So, I have completed this lessons, my students, or I hope all of my students has understood this lesson very well, and we will meet with our next lessons in the new video. Till then, please subscribe my channel, and if you like, please share the video. Okay, bye-bye.